दोस्तों यहाँ पे आप 2.1 एम्पलीफायर बोर्ड देख सकते हो। इस बोर्ड पे काफ़ी सारे ऐसे कमेंट आ रहे थे कि इस एम्पलीफायर के अंदर गेन बहुत ही कम मिलता है। उसी को देखते हुए मैंने यहाँ पे इसके साथ एक सर्किट ऐड कर रखा है, जो कि ये गेन सर्किट है, और इसको किस प्रकार से इसमें कनेक्शन किया जाता है इसके ऊपर मेरे चैनल पे वीडियो आ चुका है। अगर फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। तो आइए थोड़ा इसके साउंड टेस्ट करते हैं। जाने जिगर जाने मन, मुझको है तेरी कसम, तू जो मुझे न मिला मर जाने जिगर जाने मन, मुझको है तेरी कसम।